हेलो गाइस, BS6 की जो फसिनो BS6 वाला वर्जन है। सो इसमें जो इंजन में नॉइज़ आ रहा था वेरी हार्डली, सो एक डिफरेंट तरीका का नॉइज़ था। सो पिस्टन चेक करने के बाद पिस्टन सही निकला। सो उसकी जो ब्लॉक भी सही है। सो इसमें जो क्रॉस बोरिंग सही से दिख रहा है। सो इसके बाद जो कनेक्टिंग रॉड चेक करने के बाद वो भी सही है। थोड़ा सा भी साइड प्ले नहीं है, एकदम बराबर है। वो जो नेक्स्ट इसका वाल भी चेक कर दिया, वाल भी सही है। और इसकी जो गाइड भी देखा जाए तो ये भी सही है। फिर भी तो नॉइज़ अलग ही तरीके का नॉइज़ है। सो इस डिफरेंट प्रॉब्लम है। सो वाल पूरा सही है। सो इसके बाद जो फाइनली फॉल्ट डायग्नोसिस हो गया, वो पिस्टन की पिन में फॉल्ट डायग्नोसिस हो गया, जो इससे कंपनी